हेलो फ्रेंड्स, चलो हम आपको अपने अंकल और पापा की बातें सुनाते हैं। देखते हैं वो क्या बोलते रहते हैं। सुना है आपके डिपार्टमेंट में कोई चोरी हुई है और अभी तक पता नहीं चला है कि चोर कौन है। Oh no! और ये भी सुनने में आया है कि चोर कोई डिपार्टमेंट में ही है। हमारे डिपार्टमेंट में चोरी होना ये आम बात है। आज इसकी चोरी कल उसकी चोरी, बस चलता ही रहता है। हर कोई एम्प्लॉय अपने ही घर भरना चाहता है, कोई पूछने वाला है ही नहीं। कहीं चोर आप ही तो नहीं है, इसीलिए चोर पकड़ा नहीं जाता। कहीं मैं गलत तो नहीं बोल रहा हूँ। जब भी मुंह खोलते हो ना, गोबर ही करते हो। कभी अच्छी बात मत सोचना और ना ही बोलना। जब शक्ल ही खराब है। इन बातों से ना चाय का मजा ही खराब हो गया। अगर ऐसी ही बातें करनी थी तो चाय क्यों पिलाई। अच्छी बातें करो। चोर कौन है ये सबको पता है। आप रहने ही दीजिए। आपके मुंह से अच्छी बातें नहीं लगती कि चोर पकड़ा जाएगा। आप तो कभी पकड़े नहीं गए। हाँ फ्रेंड्स, सब्सक्राइब करिएगा जरूर। हम आपकी सब्सक्राइब, लाइक और कमेंट का वेट करेंगे। और हाँ, शेयर करना मत भूलिएगा।